प्रिया दौड़ती हुई आती है और जोर से माया को आवाज देती है। माया पलटकर प्रिया की ओर देखती है। सभी लोग प्रिंस को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। वे आपस में बातें कर रहे होते हैं और स्टेज पर जाने की तैयारी कर रहे होते हैं। सभी स्टेज पर आकर चारों तरफ देखकर बहुत खुश होते हैं। लड़कियां एक एक करके माइक पर बोलने लगती हैं। इस बीच प्रिया एक कोने में उदास बैठी होती है। तभी माया उसे अपने फोन में कुछ दिखाती है। उसी वक्त वहाँ प्रिंस आ जाता है। माया प्रिया को इशारा करती है। प्रिंस माया को एक कार्ड देता है और वहाँ से चला जाता है। तभी प्रिया गुस्से में आकर प्रिंस को जोरदार थप्पड़ मार देती है। ये सब अंजलि अपनी कार में बैठकर देख रही होती है। बाद में अंजलि और प्रिंस ऑफिस की परेशानियों को लेकर आपस में बात करते हैं। अंजलि भी प्रिया को अपने फोन में कुछ दिखाती है। दोस्तों, पार्ट 2 देखने के लिए अपने प्यारे हाथों से कमेंट करो।